हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि USB वाईफाई अडेप्टर को आप कैसे अपने पीसी में यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले इसमें दी हुई सीडी को आप निकाल लें। उसके बाद इसे अपने सीडी ड्राइव में डालें। उसके बाद आप सीडी ड्राइव खोल लें। उसके बाद ये जो MTK आ रहा है फोल्डर, इस पर आप क्लिक कर लें और इसके बाद लास्ट वाली जो विंडोज़ है इस पर क्लिक करके और ये जो सॉफ्टवेयर है इस पर क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लें। उसके बाद आप यस पे क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लें और ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है। और यहाँ पे आई एक्सेप्ट ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। उसके बाद यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन इंस्टॉल ड्राइवर ओनली पे क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। उसके बाद इंस्टॉल पे आप क्लिक कर दें। उसके बाद ये ऑप्शन आएगा, सेकंड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके इंस्टॉल कर लें इसको और आप देख सकते हैं ये इंस्टॉल हो गया है। इसके बाद फिनिश करके इसे कट कर दें और उसके बाद आप इस USB अडेप्टर को आप CPU में लगा लें। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे नेटवर्क आइकन आ गया है। उसके बाद अपने मोबाइल का हॉटस्पॉट या आप अपने वाईफाई को ऑन करके यहाँ पे कनेक्ट कर ले पासवर्ड डाल के और ये देखिए ये कनेक्ट हो रहा है और यहाँ पासवर्ड आया है। पासवर्ड डालकर आप नेक्स्ट कर दें। उसके बाद यहाँ पे आप यस कर दें और ये वेरीफाइंग हो रहा है और आप देख सकते हैं ये कनेक्ट हो गया है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे वाईफाई का सिग्नल आने लगा है। आप नेट भी चेक कर सकते हैं। ये देखिए ये हमारा गूगल खुल गया और ये यूट्यूब। और ये देख सकते हैं ये आपका नेट चल रहा है। So thank you for watching. Please like and subscribe.